अपन तो ध्यान देने रही है एनी टाइम। चप्पल निकाल के आज चलावत है। ठीक है जूता रहला तो बर्बाद हो क्या हार मार के अब डरने गई कब पूरे साइड बाएं आगे जगह रहा था। अगर लोग के ब्रेक मत ना ढाका रखा ले ऊपर गाक ले डा बोल बोल भागने ब्रेक ऊपर ढल ले तो उधर स्पीड में भागते रहो। हां गाड़ी में अपन बात जो लोग की बात सीखे का बोला मार के कोई पहाड़ हुआ का दिन में ठोकला जा तुम कहने से कहने जा हरन जा हम है ना खबड़ा मत कुल ध्यान ओवरटेक भी करत हुआ तो वीडियो वो कर रही तो सही नहीं रही गाड़ी हरन दे जा अगर जबरी कर तो ब्रेक मार के रुक जाओ जरूरी था कब ना डाक पाउनी हो गया अगर तो ब्रेक मार के रुक उतना भी प्रेस्टिक ना न कि तुरंत गाड़ी रोक ली है। बतावत भैया ऐसा ना धर्मेंद्र ना पीछे आगे गाड़ी आवत ले ना जब गाड़ी को निकल जात तब तो ये हरिया कहाँ आवत हुआ। इसीलिए पूरे देश में जन औषधि भंडारों का अभियान चलाया है। प्रधानमंत्री तो गाड़ी से बन लोग हम कर लेने गाड़ी 1400 से अधिक जेनरिक दवाइयाँ और 220 सर्जिकल उपकरण बाकी रेट 90% तक की कम कीमत पर उपलब्ध कराए जा रहे हैं। निकटवर्ती केंद्र की जांच 114 साल से पूरे देश का विश्वास हमदर्द। 50, 55, 53 चलाओ तो गाड़ियाँ असली